subscribe, like, on and share my channel. Thank you. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू टेस्ट बट। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही अमेजिंग ट्रेंडिंग स्पेशल। और क्योंकि वैलेंटाइन डे आने वाला है तो इसको तो केक को बनाना बनता ही है। किसी भी तरीके का अगर आपको अपने लव्ड वन को सरप्राइज़ देना है तो ये केक उसके लिए बिल्कुल बेस्ट है। और इस रेसिपी को मैं बहुत ही अमेजिंग टिप्स के साथ बताऊँगी और जिसको बनाना बहुत ईजी हो जाएगा। 10 से 15 मिनट में हमारा ये केक रेडी हो जाएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बिना देर करे स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें इसे पिनाटा केक का जो ये बाहर का पार्ट है वो बनाना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कैंडी मेल्ट की चॉकलेट ली है, रेड कलर की, डिफरेंट कलर की मार्केट में मिल जाती हैं। और आप चाहे तो किसी भी तरीके की रेड या वाइट या ब्राउन कोई भी डार्क चॉकलेट ले सकते हैं। यहाँ मैंने क्योंकि वैलेंटाइन डे के लिए ऊपर बनाया है तो मैंने इसलिए रेड कलर लिया है। आप चाहे तो वाइट में रेड कलर मिला के भी मिक्स कर सकते हैं। और उसको 30 सेकेंड के लिए मैंने माइक्रोवेव किया है, एक लिक्विड कंसिस्टेंसी आने के लिए। और पिनाटा केक के लिए मार्केट में बहुत ही ईजिली इस टाइप का मोल्ड मिल जाता है, हार्ट शेप का। और डिफरेंट टाइप के आपको मोल्ड मिल जाएंगे। क्योंकि मैंने वैलेंटाइन डे पे बना रही इसलिए मैंने हार्ट शेप का लिया है। 3D मोल्ड है और इसमें मैंने ये सारी चॉकलेट डाल दी है। और इसको मैं अच्छा सा लेयरिंग कर लूँगी। पतली, ना ज़्यादा मोटी लेयरिंग करनी है ना ज़्यादा पतली करनी है। स्पैटुला की हेल्प से हर जगह स्प्रेड कर लीजिए और किनारों पर ना अच्छे से लगाइएगा। क्योंकि जब हम डीमोल्ड करेंगे तो हमें किनारों पे ही सबसे ज़्यादा ठीक से होनी चाहिए। क्योंकि सबसे पहले हम किनारे जब निकालेंगे ना तो ब्रेक नहीं होना चाहिए। और अगर ये डीमोल्ड करते टाइम ब्रेक हो गया ना तो फिर तो बेकार ही हो जाने वाला है। तो इसलिए इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखिए कि इस चॉकलेट को अच्छे से स्प्रेड करिएगा। और बाद में मैं आपको सेकेंड स्टेप में बताऊंगी कि आपको क्या करना है। एक ऐसी 2-3 बातें ध्यान रखनी है कि आपका डीमोल्ड करते समय 100% टूटेगा ही नहीं। अगर कि आप थोड़ा सा आराम से करेंगे तो देखिए, इस स्टेप को आराम करने के बाद आप 5 मिनट के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए। और फिर से हमें 5-10 मिनट बाद फिर से हमें दूसरी कोटिंग करनी है। तो दूसरी कोटिंग के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्पून की हेल्प से सबसे पहले आप साइड में किनारों पे लगाइए। क्योंकि सबसे पहले हमें किनारे अपने स्ट्रॉन्ग करने हैं। और किनारे स्ट्रॉन्ग होंगे तभी हम इसको डीमोल्ड आसानी से कर पाएंगे। तो देखिए, कुछ इस तरीके से आप कर लीजिए। और जो ये सिलिकॉन का मोल्ड होगा ना तो ये सॉफ्ट होना चाहिए आपका, बिल्कुल हार्ड वाला नहीं होना चाहिए। तो देखिए, कुछ इस तरीके से सबसे पहले मैंने किनारे पे लगा लिया। और फिर ब्रशिंग में कर लूँगी सारी चॉकलेट सारी फिर इकट्ठा डाल दूँगी और फिर से अच्छे से ब्रशिंग ही कर दूँगी। बस किनारे पे हमें थोड़ा सा मोटी लेयर रखनी है। और ये जो हार्ट का शेप आ रहा है ना हल्का सा यहाँ बीच में, यहाँ पर और ठीक उसके सामने लास्ट में कोने पर आपको चॉकलेट अच्छे से करनी है। क्योंकि ये 2 पॉइंट होते हैं जहाँ चॉकलेट टूटने का सबसे ज़्यादा डर लगता है डीमोल्ड होते टाइम। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इन दोनों पॉइंट पर थोड़ा सा ज़्यादा चॉकलेट लगा के इसको अच्छे से आप स्प्रेड कर लीजिए। और इसको फिर से 3 से 4 मिनट के लिए आप फ्रिज में रख दीजिए। फ्रीज़र में नहीं रखना है, केवल फ्रिज के टेम्परेचर पर ये बन जाएगा। तो दोनों बार पहले हमें 8 से 9 मिनट के लिए रखना है, 8 से 10 मिनट के लिए। और दूसरी बार में 3-4 मिनट के लिए हो जाएगा। तो देखिए, इस नाइफ़ की हेल्प से जितना भी एक्स्ट्रा चॉकलेट है मैं निकाल लूँगी। पेपर टॉवल से पोंछते रहेंगे क्योंकि डीमोल्ड के टाइम क्या ये परेशान कर सकता है। तो हमें पहले ये थोड़ा सा इक्वल करना है जिससे कि हमें डीमोल्ड के टाइम थोड़ी सी भी परेशानी ना हो। तो देखिए, वैसे तो ये फर्स्ट टाइम में बन जाना चाहिए अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे। पर आपको अगर बाई चांस अगर क्या होता है कि हम जल्दी में होते हैं तो इस चीज़ में जल्दी बिल्कुल नहीं करनी है। डीमोल्ड के टाइम में बहुत ज़्यादा आराम से हमें इसको डीमोल्ड करना है। और देखिए, इस तरीके से इसके पॉइंट पर और फिर उस साइड आगे की साइड आप दोनों साइड चॉकलेट थोड़ा सा ज़्यादा लगा लीजिए जिससे कि यहाँ पर प्रेशर ना पड़े। डीमोल्ड के टाइम यहीं पे प्रेशर सबसे ज़्यादा पड़ता है। और उसको हाथ के हाथ क्लीन भी करते रहिए जिससे कि अच्छा सा बिल्कुल क्लियर हमारा हार्ट शेप का तैयार हो जाए। तो देखिए, 3 से 4 मिनट करने के बाद अब इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से आपको डीमोल्ड करने के लिए करना है। तो दोनों हाथों का ही सपोर्ट दीजिएगा वरना ये टूट जाते हैं। और थोड़ा सा स्लोली करिएगा इस स्टेप को, क्योंकि अगर आपने थोड़ी सी भी जल्दीबाजी करी तो एकदम ब्रेक होगा और ये टूटते हुए देर नहीं लगेगी। तो देखिए, कुछ इस तरीके से सबसे पहले सब जगह निकाल लीजिए और फिर थोड़ा सा ऊपर करके नीचे की साइड से आप अपना मोल्ड निकालते रहिए और हार्ट शेप ऊपर आ जाएगा। और बहुत ही शाइनिंग वाला हमारा 3D हार्ट शेप का पिनाटा केक रेडी हो चुका है। अब आप क्या करिए कि क्योंकि ये सरप्राइज़ है, आप इसमें केक भी बना के रख सकते हैं। यहाँ मैंने कैंडी रख दी है और कैंडी रखने के बाद अपना हैमर ले लिया है। हैमर को भी अच्छे से थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है। और यहाँ देखिए, मैं हल्का सा शाइन करने के लिए यहाँ पे मैंने ईडेबल सिल्वर कलर का स्प्रिंकल लिया है, ग्लिटर सा। तो ये बहुत ही अमेजिंग लगेगा इस तरीके से। और हल्का सा इसको अच्छे से ब्रशिंग कर लीजिए जिससे कि बहुत शाइन करे। और इस तरीके से मैंने ये आइसिंग ले लिया है। और
आप चाहें तो यहाँ पे वाइट चॉकलेट भी ले सकते हैं, उसको इस तरीके से कर लीजिए और थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दीजिए यहाँ पर, वो भी बहुत अमेजिंग लुक देगा। बाकी सबके ऊपर डिपेंड करता है किस तरीके से आप पूरा भी इसको इस तरीके से कर सकते हैं। बाकी इस तरीके से ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, तो मैंने इसी तरीके से इसको बनाया है और बस स्प्रिंकल कर दीजिए और आपका पिनाटा सरप्राइज़ केक रेडी है। आप चाहें तो इसमें कोई भी गिफ्ट भी रख सकते हैं, क्योंकि सरप्राइज़ है, आप इसमें कुछ भी रख सकते हैं, केक भी रख सकते हैं, कैंडी भी रख सकते हैं, चॉकलेट भी रख सकते हैं, कुछ भी अगर आपको अपने लव्ड वन को गिफ्ट करना है वो रख सकते हैं। और बहुत ही अमेजिंग हमारा पिनाटा केक रेडी हो चुका है। बस आप इन सब कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका पिनाटा केक फर्स्ट अटैम्प्ट में ही बिल्कुल परफेक्टली डीमोल्ड हो जाएगा, बहुत ही परफेक्टली बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी इजी सी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ उसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं आपके साथ बहुत ही अमेजिंग रेसिपी शेयर करती रहती हूँ। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, एन्जॉय। Please subscribe, like, on and share my channel. Thank you.